वेलकम बैक टू द फिजिक्स क्लास. सो वी आर डूइंग द चैप्टर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन एंड अल्टरनेटिंग करंट. इन दैट चैप्टर वी वर डूइंग द टॉपिक सेल्फ इंडक्शन एंड म्यूचुअल इंडक्शन. सेल्फ इंडक्शन ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड. टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज म्यूचुअल इंडक्शन. What is it? That is mutual induction. Mutual induction. What is self induction? में जैसे हमने पढ़ा है, if we have a coil, okay, suppose we have a coil connected with AC source. Okay, this is the coil C1. What was self induction? If we are changing the current, alternating current is changing in this coil, current is changing, magnetic field is also changing. When magnetic field is changing, it means there is magnetic flux changing, and flux change jab hota hai kisi coil string, there will be emf induced in the coil. Self induction kya tha? If there is changing current, then magnetic field will be changed and also magnetic flux will be changed linked with the same coil. And what is the meaning of change in magnetic flux? That is production of induced EMF. There will be EMF induced. तो coil में EMF जो है वो induce हो जाएगा. That was self induction. अगर same coil में ये सारा process होता, that is self induction. But now suppose we have two coils. Two neighboring coils are there. One is connected with the galvanometer. One is connected with the AC source, first one, and second one is connected with the galvanometer. Okay, galvanometer gives no deflection right now. If there is changing magnetic current in this coil, magnetic field will be changed, magnetic flux will be changed. Iska magnetic flux change hoga, to iski coil se jo linked hai dusri coil, usme magnetic field lines jayengi, uska bhi magnetic flux change hoga. To second coil mein agar magnetic flux change ho, neighboring coil mein, there will be induced EMF in the second coil. There will be induced EMF in the second coil, that is called mutual induction. What was the meaning of self induction? That magnetic flux ek hi coil mein change ho raha hai, usse bhi induced EMF ban raha hai, that was self induction. Magnetic flux ek coil ka jo ban raha hai wo dusre se linked hai aur wahan change ho raha hai, to dusri coil mein induced EMF banega, that is called mutual induction. That is called mutual induction. Now if you want to write its definition, what it will be? Phenomena of induced EMF in one coil due to change of current in neighboring coil. Production of induced EMF in one coil due to changing current in neighboring coil. Neighboring coil में जो current है, अगर current neighboring coil में change हो रहा है, तो एक coil में induced EMF बनने का जो process है neighboring coil, that was called mutual induction. That is called mutual induction. Now we are doing coefficient of mutual induction. The topic is coefficient of mutual induction, or we can write it as mutual inductance. Write it as mutual inductance. क्या होता है इसके बारे में हम स्टडी करते हैं. जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई. मैग्नेटिक फ्लक्स इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई. ओके, जो फ्लक्स है, दैट इज प्रोपोर्शनल टू आई. जितना ज्यादा करंट, उतना ज्यादा मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो चेंज होगा. ओके, इफ वी आर रिमूविंग द प्रोपोर्शन साइन, व्हाट इट विल बी? फाई इक्वल्स एम आई. अगर हम यही बात सेल्फ इंडक्शन में करते थे, वहां कोएफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन लगता था, दैट इज एल. अगर हम म्यूचुअल इंडक्शन का कॉन्सेप्ट कर रहे हैं, देयर विल बी अ कांस्टेंट, दैट इज एम. दिस इज कॉल्ड कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस.
वेयर एम इज को एफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन, कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन, और इट इज राइटेड एज म्यूचुअल इंडक्टेंस भी बोल सकते हैं हम इसको, दैट इज म्यूचुअल इंडक्टेंस. तो कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन बना एम. यहां से अगर हम एम कैलकुलेट करना चाहें व्हाट इट विल बी, दैट इज फाइव बाय आई. क्या बन जाएगा? फाइव बाय आई. फ्लक्स पर यूनिट करंट, फ्लक्स पर यूनिट करंट इज कॉल्ड कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन, और यू कैन राइट इट एज म्यूचुअल इंडक्टेंस. एंड व्हाट इट यूनिट, जो एल था कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन उसकी यूनिट भी ऐसा यूनिट हेनरी थी, और जो म्यूचुअल इंडक्टेंस है एम इसकी यूनिट भी हेनरी होती है, रिप्रेजेंटेड एज एच. हेनरी इज द एसआई यूनिट ऑफ कोएफिशिएंट ऑफ सेल्फ इंडक्शन, ऑल्सो फॉर द कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन. नाउ इफ देयर इज नंबर ऑफ टर्न्स, इफ देयर इज नंबर ऑफ टर्न्स देन वी कैन राइट इट एज एन फाइव. एन से मल्टीप्लाई कर देंगे. अगर नंबर एक टर्न की बात करें तो दैट इज फाइव. नंबर ऑफ टर्न्स का फ्लक्स अगर मैं निकालना हूं दैट इज एन फाइव. ऑल्सो ई क्या होता है इंड्यूस ईएमएफ, दैट इज माइनस डी फाइव बाई डी टी, माइनस डी फाइव बाई डी टी रेट ऑफ चेंज ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स. मैग्नीट्यूड में अगर हम इसको लें तो सिर्फ फाइव नहीं, माइनस नहीं लगाना, डी बाई डी टी फाइव को एम आई. फाइव का क्या लिखा? एम आई. एम निकाल दिया आपने कॉमन बाहर, सो व्हाट इट विल बी, दैट इज डी आई बाय डी टी. वट इज ई नाउ, दैट माइनस एम डी आई बाय डी टी. सो इंड्यूस ई एम एफ इज इक्वल टू प्रोडक्ट ऑफ कॉफिशियंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन एंड रेट ऑफ चेंज ऑफ करंट. कॉफिशियंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन एंड रेट ऑफ चेंज ऑफ करंट, दैट इज डी आई बाय डी टी. इन दोनों का जो प्रोडक्ट होता है दैट इज ऑल्सो वट, इंड्यूस्ड ई एम एफ इन द नेबरिंग कॉयल. नेक्स्ट, द फैक्टर्स ऑन विच म्यूचुअल इंडक्शन, म्यूचुअल इंडक्टेंस जो एम है ऑफ टू कॉयल्स डिपेंड, वो फैक्टर जिनमें म्यूचुअल कंडक्टेंस ऑफ टू कॉयल्स विल डिपेंड. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल एम विल डिपेंड ऑन, फर्स्ट फैक्टर इज ज्योमेट्री ऑफ द कॉयल, इट मीन्स साइज ऑफ द कॉयल्स, शेप ऑफ द कॉयल्स. कि साइज क्या है, शेप क्या है, अलग अलग साइज का अलग अलग शेप का हो तो भी एम की वैल्यू उसके लिए अलग अलग मिलेगी. फर्स्ट ऑफ ऑल एम डिपेंड्स ऑन साइज एंड शेप ऑफ कॉइल्स, साइज एंड शेप ऑफ कॉइल्स पे डिपेंड करेगा, दैट इज कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्टेंस. सेकंड डिपेंड्स ऑन ओरिएंटेशन, ओरिएंटेशन ऑफ कॉइल्स मतलब हाउ द कॉइल्स आर प्लेस्ड विद रिस्पेक्ट टू ईच अदर. टू कॉइल्स आर प्लेस्ड, हाउ दे आर प्लेस्ड विद रिस्पेक्ट टू ईच अदर. सो लुक एट हियर, एम विल बी मैक्सिमम, इट कब होगा मैक्सिमम, व्हेन वन कॉइल इज वाउंड ओवर दी अनदर कॉइल, वन कॉइल इज वाउंड ओवर दी अनदर कॉइल. अगर एक कॉइल दूसरी कॉइल के ऊपर वाउंड कर दो आप, तो इससे क्या फायदा होता है, इसमें एम मैक्सिमम मिलेगा आपको कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन. क्यों मिलेगा? बिकॉज जितना इनर वाली कॉयल से फ्लक्स निकल रहा है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकल रही हैं, वो मैक्सिमम जितनी सारी की सारी आउटर वाली कॉयल में से पास आउट हो रही हैं, तो मैग्नेटिक फ्लक्स लिंक्ड जो है वो मैक्सिमम है. जितनी मैग्नेटिक लाइन्स बन रही है अंदर से उतनी सेकंड में से पास हो रही हैं, तो जितनी ज़्यादा मैग्नेटिक लाइन्स पास होती हैं उतना ज़्यादा कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन बनता है. दिस इज इन दिस केस ये एम जो है दैट विल बी मैक्सिमम. एंड जो थर्ड है एम विल बी मिनिमम का जो केस है, when the both the coils are perpendicular to each other, both the coils are perpendicular to each other. perpendicular case में क्या होता है कि minimum flux linked होता है. मान लो इससे magnetic field lines बन रही हैं, तो कम से कम जो magnetic field lines इसमें पास होती हैं, तो minimum magnetic flux जब होता है that is, तो magnetic flux अगर minimum linked हो रहा है तो magnetic जो coefficient of mutual induction है that is also minimum. अगर हम इन coils को ऐसे रख दें, एक यहाँ है और एक यहाँ पड़ी है इसके, ये दो कॉल्स अगर ऐसे पैरेलल पड़ी हैं, तो इसमें जो म्यूचुअल इंडक्शन होगा एम की वैल्यू वो मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में होगा. ये मैक्सिमम का केस है, इसमें फ्लक्स मैक्सिमम पास होगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स मैक्सिमम बनेगा, म्यूचुअल इंडक्शन मैक्सिमम होगा, इसमें मिनिमम होगा. बाकी किसी ओरिएंटेशन में आप रख दो, जो मैग्नेटिक कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन है दैट विल बी इन बिटवीन द वैल्यूज ऑफ मैक्सिमम एंड मिनिमम. ओके,
So this is the depends on the orientation of the coil. And the next point is, if we wound these coils on a soft iron core, खाली इसको वाउंड करने के बजाय अगर एक सॉफ्ट आयरन कोर के ऊपर अगर वाउंड कर देते हो, म्यूचुअल इंडक्टेंस विल बी मैक्सिमम अगेन इंक्रीज्ड. अगर आपने क्या किया कि एक आयरन की रॉड ले ली, उसके ऊपर आपने कॉयल को वाउंड किया ऐसे, तो इसमें मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा बनता है. मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा बनेगा तो मैग्नेटिक फ्लक्स ज़्यादा बनेगा. मैग्नेटिक फ्लक्स ज़्यादा बनेगा तो लिंक्ड भी क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स ज़्यादा ही लिंक्ड होगा. तो इंड्यूस EMF या जो म्यूचुअल इंडक्शन का कॉफिशियंट है वो भी ज़्यादा ही बनेगा. कितना ज़्यादा बनेगा, जितना सॉफ्ट आयरन कोर आपने डाला उसका जितना रिलेटिव परमिटिविटी या डायरेक्टिव कॉन्स्टेंट होगा, जैसे कि जितना उसका डायरेक्टिव कॉन्स्टेंट होगा उतना टाइम्स जो है वो एम जो है वो उतना ही ज़्यादा हो जाएगा. सो दीज आर दी फैक्टर्स ऑन विच कॉफिशियंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन ऑफ टू कॉयल्स डिपेंड्स. Now we are going to calculate mutual inductance of two long solenoids. So what is the topic? That is mutual inductance of two long solenoids. Mutual inductance of two long solenoids. If we have two long solenoids, उनका mutual inductance how can we calculate? Okay. First of all, let us take the two coils. This is the outer coil. We are taking the situation in which there will be maximum magnetic flux. There will be maximum magnetic flux. इसको थोड़ा सा क्लियर करते हैं डायग्राम को. So look at here. We have to calculate the mutual inductance of two long solenoids. So we are taking the two long solenoid. This is the outer solenoid. Okay. What is it? This is the outer solenoid. This is called S2. Length of the solenoid is L. Radius of the solenoid is R2. Okay. And number of turns of the solenoid is N2. Total number of turns of the solenoid is N2. Number of turns per unit length. Per unit jo length hai, that is small N2. मतलब अगर एक सेंटीमीटर की लेंथ है उसमें नंबर ऑफ टर्न्स N2 है. टोटल नंबर ऑफ टर्न्स निकालनी है तो टोटल लेंथ से मल्टीप्लाई कर दो, N2 इज इक्वल टू N2L. ओके, नाउ वी हैव एन इनर सोलनॉइड ऑल्सो बिकॉज वी वॉन्ट टू कैलकुलेट म्यूचुअल इंडक्टेंस ऑफ टू लॉन्ग सोलनॉइड. दो लॉन्ग सोलनॉइड्स हैं, एक आउटर होगी एक इनर आपको और चाहिए. ओके, सो वी आर नाउ ड्रॉइंग द इनर सोलेनॉइड. सपोज आई हैव ऑल्सो इनर सोलनॉइड लाइक दिस. Also, we have a inner solenoid that is S1. Radius उसका R1 है और length L ही रहेगी उसकी, length दोनों की same है. Total number of turns उसकी N1 that is N1 into L हो जाएगा. Radius R1 है तो N, what is small N1? That is number of turns per unit length. और capital N1 that is number of turns, total number of turns. Now, mutual induction में क्या होता है कि एक coil में हम current pass करते हैं और दूसरी में जो है वो फ्लक्स चेंज होता है या लिंक्ड होता है वो चेंज हो जाता है. नाउ व्हाट वी आर डूइंग, वी आर पासिंग द करंट इन विच कॉयल, इन द सेकेंड कॉयल वी आर पासिंग अ टाइम वेरिंग करंट. टाइम वेरिंग करंट का मतलब करंट जो एंटर इसमें करेगा दैट इज टाइम वेरिंग. अभी हमने पीछे क्या पढ़ा था, टाइम वेरिंग करंट है. करंट चेंज होगा उससे म्यूचुअल इंडक्शन चेंज होगा, मैग्नेटिक फील्ड चेंज होगा, फ्लक्स चेंज होगा. फ्लक्स चेंज होने से इंड्यूस EMF बनेगा. इंड्यूस EMF नेबरिंग कॉयल में होगा. तो यही हमारा प्रोसेस था. तो हमने फर्स्ट सेकंड कॉयल में एक टाइम वेरिंग करंट पास किया, दैट इज I2. टाइम वेरिंग करंट क्या पास किया, I2. तो जिस सोलेनॉइड में करंट जाता है उसमें मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट होता है. तो सेकेंड का जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा दैट इज μ0 N2 I2, क्योंकि सोलेनॉइड का मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला क्या होता है, दैट इज μ0 NI.
सोलनॉइड का मैग्नेटिक फील्ड कैलकुलेट करने का क्या फॉर्मूला है, म्यू नॉट एन आई सेकेंड का है तो म्यू नॉट एन टू आई टू, म्यू नॉट एन टू आई टू। अब जितनी इसकी मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगा, क्योंकि मैग्नेटिक लाइन चेंज होगी, करंट चेंज हो रहा है, तो वो लिंक्ड किससे होंगी, सेकंड से होंगी, सेकंड में से पास करेंगे, सेकंड इज द मतलब फर्स्ट इज द नेबरिंग कॉइल, नाउ फर्स्ट कॉइल इज द नेबरिंग कॉइल, तो फर्स्ट कॉइल का आपको फ्लक्स क्या बनेगा, फ्लक्स फ्लक्स होता है दैट इज फर्स्ट का दैट इज मैग्नेटिक फील्ड इनटू एरिया, मैग्नेटिक फील्ड सेकंड का है, एरिया फर्स्ट का है, मैग्नेटिक फील्ड सेकंड का और एरिया फर्स्ट का, क्योंकि फर्स्ट से लिंक्ड हो रहा है और मैग्नेटिक फील्ड सेकंड कॉइल का था, तो फ्लक्स भी फर्स्ट का ही आएगा, क्योंकि फ्लक्स से जो फर्स्ट का ही फ्लक्स जो है वो लिंक्ड हो रहा है यहां पे। नाउ व्हाट वी आर डूइंग, वैल्यूज अगर हम पुट करें इसकी तो बी टू क्या बनेगा, बी टू इज यहाँ पे हमने म्यू नॉट एन आई जो लिखा हुआ है दैट इज नंबर ऑफ टर्न्स पर यूनिट लेंथ है, तो बी टू का क्या बन जाएगा दैट इज म्यू नॉट एन टू आई टू, एरिया क्या बनेगा दैट इज पाई आर वन स्क्वायर, एरिया क्या बना दैट इज पाई आर वन स्क्वायर। सो दिस इज द फ्लक्स लिंक विद द कॉयल वन व्हेन अ टाइम वेरिंग करंट इज पासिंग थ्रू द कॉयल सेकेंड। नाउ दिस इज द फ्लक्स ओनली लिंक विद द वन कॉयल ऑफ द फर्स्ट वन टर्न ऑफ द फर्स्ट कॉयल। नाउ इफ देयर आर एन वन टोटल नंबर ऑफ कॉयल्स देन व्हाट विल बी टोटल फ्लक्स, इफ यू वॉन्ट टू कैलकुलेट नाउ टोटल फ्लक्स फाई वन इज इक्वल क्या बनेगा, एन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा एन वन से, तो क्या बन जाएगा ये म्यू नॉट एन टू आई टू पाई आर वन स्क्वायर। फाई वन यहाँ से क्या कैलकुलेट होगा, इधर लिख रहा हूँ मैं थोड़ा सा ताकि स्पेस यूज हो जाए, एन वन को क्या ले सकते हैं हम एन वन इंटू एल, ये एन वन कैपिटल क्या ले सकते हैं स्मॉल एन वन इंटू एल, एंड व्हाट इट विल बी दैट इज म्यू नॉट एन टू आई टू पाई आर वन स्क्वेयर, एन टू आई टू पाई आर वन स्क्वेयर। तो अगर हम इसको लिखें फाई वन क्या बना म्यू नॉट बाहर दैट इज एन वन एन टू आई टू एल पाई आर वन स्क्वेयर। दिस इज द फ्लक्स लिंक विद द फर्स्ट कॉयल व्हेन टाइम वेरिंग करंट इज पासिंग थ्रू द सेकेंड कॉयल। ओके नाउ एज वी नो अकॉर्डिंग टू द कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन दैट इज फाई इज इक्वल टू एम आई, फाई इक्वल्स एम आई, यहाँ पे अगर ऑल्सो क्या लिखेंगे हम ऑल्सो में दैट इज फाई वन इज इक्वल टू एम वन टू इन टू आई टू, म्यूचुअल इंडक्शन और कॉफिशियंट फर्स्ट का विद रिस्पेक्ट टू सेकंड और करंट सेकंड में पास हो रहा है, तो फाई वन ये भी आ गया, फाई वन ये भी आ गया, दिस इज इक्वेशन नंबर वन, दिस इज इक्वेशन नंबर टू इक्वेटिंग वन एंड टू, इक्वेटिंग वन एंड टू, वन और टू को अगर हम इक्वेट करें तो क्या बनेगा, तो दिस वन एम वन टू आई टू इक्वल्स म्यू नॉट एन वन एन टू आई टू एल पाई आर वन स्क्वायर, आई टू से आई टू हो जाएगा कैंसल। सो व्हाट विल बी म्यूचुअल इंडक्शन ऑफ फर्स्ट कॉइल विद रिस्पेक्ट टू सेकंड, म्यू नॉट एन वन एन टू पाई आर वन स्क्वायर इन टू एल, दिस इज द कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन ऑफ कॉइल सेकंड विद रिस्पेक्ट टू कॉइल फर्स्ट विद रिस्पेक्ट टू सेकंड। ओके नाउ अगेन इफ यू वॉन्ट टू कैलकुलेट द एम टू वन, इट मीन्स वी वॉन्ट टू कैलकुलेट द म्यूचुअल इंडक्शन ऑफ कॉइल सेकंड विद रिस्पेक्ट टू फर्स्ट, तो हमें उल्टा करना पड़ेगा, करंट फर्स्ट में पास करना पड़ेगा, अब हम जो करंट है वो फर्स्ट में पास कर लेते हैं, तो फर्स्ट में अगर हम करंट पास करें तो क्या चेंजेस इसमें आएंगे, अगर हम करंट फर्स्ट में पास करें तो करंट आई वन इसमें पास करेंगे तो मैग्नेटिक फील्ड भी फर्स्ट का ही बनेगा, फर्स्ट का मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा दैट इज म्यू नॉट एन वन आई वन, पहले क्या था म्यू नॉट एन टू आई टू, क्योंकि सेकंड में करंट पास किया था तो जिस कॉइल में करंट पास हो तो उसी का मैग्नेटिक फील्ड लिया जाता है, तो मैग्नेटिक फील्ड आ गया दैट इज म्यू नॉट एन वन आई वन, तो फ्लक्स किससे लिंक्ड होगा, फ्लक्स सेकंड से लिंक्ड होगा कॉइल से। What is flux? Flux is magnetic field into area of the coil. Magnetic field is B1 into area of the coil that is A2. But what about the number of turns? Second की अब count होगी that is N2 B1 A2. Number of turns second के लिए नहीं है, magnetic field first का, area second का जिससे linked है. So what will be phi2? N2 को क्या लिखोगे that is N2L. B1 that is mu naught N1 I1 A2 that is pi R2 का square. आई आर टू स्क्वेयर, दिस इज द फ्लक्स लिंक विद द सेकेंड कॉयल ऑल्सो, वट इज इट दैट इज फाइव टू इज इक्वल टू क्या बनेगा, अगर हम डेफिनेशन के अकॉर्डिंग देखें कि जो फ्लक्स है
एम आई के बराबर होता है, तो सेकंड का, तो सेकंड का रिस्पेक्ट टू फर्स्ट, और करंट फर्स्ट में चल रहा था। तो नाउ फ्रॉम दिस थ्री एंड फोर, फ्रॉम इक्वेशन नंबर थ्री एंड फोर वी आर इक्वेटिंग दिस इक्वेशन एंड लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल, सो राइट हैंड साइड विल ऑल्सो भी इक्वल। सो वट इट विल बी एम टू वन आई वन इक्वल्स म्यू नॉट एन वन एन टू आई वन पाई आर टू स्क्वेयर आर एल। तो आई वन से आई वन तो हो गया कैंसल, बट इट विल बी दैट इज म्यू नॉट एन वन एन टू पाई आर टू स्क्वेयर इंटू एल, दिस इज द कोएफिशिएंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन फॉर द सेकेंड कॉयल विद रिस्पेक्ट टू फर्स्ट, सेकेंड कॉयल विद रिस्पेक्ट टू फर्स्ट। तो डिफरेंस किस चीज का आपको देखने को मिल रहा है, ओनली एंड ओनली ड्यू टू रेडियस, ओनली एंड ओनली ड्यू टू रेडियस। यहाँ पे ना रेडियस में एक चीज़ और आती है, रेडियस हमेशा इनर कॉइल का लिया जाता है क्योंकि फ्लक्स इनर कॉइल में लिंक्ड होगा। तो यहाँ पे भी आपको फ्लक्स इनर कॉइल का ही रेडियस लेना पड़ेगा, इनर फर्स्ट है तो इनर कॉइल का ही आपको रेडियस लेना पड़ेगा सभी में। रेडियस इज यूज ऑफ इनर कॉइल, एरिया फर्स्ट का ही आपको लेना पड़ेगा क्योंकि सेल्फ इंडक्शन का भी एक कॉन्सेप्ट इसमें बनेगा। अगर हमने इसमें करंट पास किया तो इसमें सेल्फ इंडक्शन भी तो होगा ना, खुद में म्यूचुअल इंडक्शन तो करेगा दूसरे से, लेकिन एरिया कौन सा कवर होगा, जितना इसका खुद का एरिया इतना ही एरिया कवर कर पाएगा ये मैग्नेटिक फ्लक्स को भेजने के लिए, मैग्नेटिक फ्लाइंस को सेंड करने के लिए। तो एरिया फर्स्ट का यूज होगा। अगर हम इन दोनों को देखें तो इट मीन्स एम वन टू इज इक्वल टू एम टू वन इज इक्वल टू एम, दोनों का कॉफिशेंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन इज इक्वल टू इच अदर। इट मीन्स इफ देयर आर टू कॉयल्स एंड करंट इज पासिंग इन द आइदर कॉयल, कॉफिशेंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन फॉर द फर्स्ट वन कॉयल ड्यू टू सेकंड और सेकंड कॉयल ड्यू टू वन दे आर इक्वल टू ईच अदर। सो दिस वॉज द कॉन्सेप्ट दैट इज कॉल्ड कॉफिशियंट ऑफ म्यूचुअल इंडक्शन या म्यूचुअल इंडक्शन ऑफ टू लॉन्ग सोलेनॉइड्स, टू लॉन्ग सोलेनॉइड्स। सो दिस वॉज ऑल अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ टू डे, वी हैव कवर्ड द म्यूचुअल इंडक्शन, प्रिपेयर नॉट्स, डू प्रैक्टिस, सेंड पिक्स टू माई पर्सनल व्हाट्सएप ऑल, टिल देन थैंक्स एंड हैव अ नाइस डे।